चलो भाई, थैंक यू। तो हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे और मज़े में होंगे। एंड वेलकम टू अनदर व्लॉग। अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना, शुक्रिया। सो गाइस, दिन के बज चुके हैं 4 और मैं व्लॉग अभी स्टार्ट कर रहा हूँ। पता है क्यों गाइस? अभी मैं दिखाता हूँ आपको। सो फाइनली गाइस, बर्फ स्टार्ट हो गया है। आप व्यू चेक करो गाइस, वाह क्या मस्त व्यू है। सो गाइस, तो अभी एक दोस्त आया है शॉपिंग करने के लिए। जो मैंने कल जैकेट्स का वीडियो अपलोड किया था, तो इसने जैकेट एक उठाया है। तो सिमरन भाई, क्या न्यूज़ है? जैकेट तो उसी वीडियो कुछ में प्राइस क्या मिली आपको? कितने में लिया आपने ये रिवर्सिबल वाला जैकेट? 1000 रुपये में। अच्छा, अगर आप मार्केट से लाओगे कितने में पड़ेगा कम से कम? अच्छा, हाँ 2000, 2200, 2500 तक तो मिलता है ये वाला जैकेट। आपने 1000 में लिया। क्वालिटी कैसी लगी आपको भाई? चलो भाई, थैंक यू। थैंक यू ब्रो। सो गाइस, शाम के बज चुके हैं 6, तो अभी निकलने के टाइम आ गया। जब तक मैं घर पहुंचता हूं तब तक आप सिनेमैटिक शॉट एंजॉय करो, ठीक है? गाइस, अभी दोस्त ने गाड़ी लाई, अभी हम उसी की गाड़ी में ये घर तक ड्रॉप करेंगे हमें। चलो भाई लोग, खुशी है सब खुशी जल्दी। तो जी गाइस, पहुंच गए हम घर। सर्दी बहुत ज़्यादा है यार। तो पहले पीते हैं चाय, फिर देखते हैं आगे का प्रोसेस, ठीक है? सो गाइस, रात के बज चुके हैं 9। अभी मैं आपको दिखाता हूँ बाहर का सीन कि बर्फ़ कितनी हो रही है, ठीक है? ये देखो भाई साहब, कुछ चे की बात करूँ टीनस। अच्छा, तो भाई साहब चलते हैं अंदर, बहुत सर्दी है भाई साहब। सो हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम। दिस इज नेक्स्ट मॉर्निंग। तो पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि बर्फ कितनी बड़ी है, ठीक है? भाई साहब सर्दी बहुत है। ये चेक करो गाइस, बर्फ कितनी बड़ी है। तो भाई साहब जाते हैं पहले शॉप पे, उसके बाद देखते हैं आगे का सीन, ठीक है गाइस?
गैस ये चेक करें कि कितने सारे कुत्ते हैं और ये सब इस डस्टबिन में देख रहे हैं कि इसमें कुछ गज़ा मत है। सो गैस हमारे घर में बहुत सारा वेस्टेज निकलता है, गज़ा निकलता है जो ज़ाया हो जाता है, तो वो इन सब को खिलाया करें या किसी और जानवर को खिलाया करें, और ये हमारा फ़र्ज़ बनता है गैस, ठीक है। सो गए शॉप पे मैं पहुंच गया हूं और आज कश्मीर चमक रहा है भाई, बर्फ़ की वजह से मज़ा आ रहा है भाई। और गाइस आपसे एक बात बोलनी है, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो क्योंकि संडे शाम को या मंडे शाम को और एक सेल्स वीडियो आ रहा है और रेट्स एकदम बवाल होंगी गाइस, सस्ती होंगी। सो इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं और उम्मीद करता हूँ गाइस कि ये व्लॉग आपको किसी भी रीज़न से पसंद आया हो। अगर पसंद आया हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर सकते हो। अब मिलते हैं दूसरे व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।